दोस्तों ये लेनोवो का टैबलेट है, टोटली डेड है। मैं आज आपको ये देखो, मैं सबको खोल के दिखाता हूँ। ये देखो, ये टोटली डेड है, ओपन नहीं हो रहा है। यहाँ इनका ये स्विच है ओपन करने का, दबाते हैं ओपन नहीं हो रहा है। पहले हम इसका क्या करेंगे, उसका बैटरी चेक करेंगे कि बैटरी कितना वोल्टेज है बैटरी में। में वोल्टेज चेक करके इसमें पावर ही नहीं है, देख रहे हैं इसमें कुछ रीडिंग ही नहीं है ना। बैटरी में कुछ पावर रीडिंग ही नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इसको हम थोड़ा पावर देके चेक करते हैं वो मशीन में हमारे। लगाते हैं ये वाइब्रेट हो रहा है, इसका मतलब कि उसका बैटरी लो था।
अब ये थोड़ी देर चार्जिंग में रहेगा और ओपन हो जाएगा। देख सकते हैं ये बैटरी।